नमस्कार दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि ज्यादातर डीजल इंजन ही टर्बोचार्ज क्यों होते हैं? पेट्रोल इंजन ज्यादातर टर्बोचार्ज देखने को नहीं मिलते। देखते रहिए इस वीडियो को, आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि ऐसा क्यों होता है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज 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 इसे अभी के अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए, जिससे कि वो भी मेरे साथ जुड़ सके। तो आइए सबसे पहले देखते हैं ये डीजल इंजन में ऐसा क्या खास है। ज्यादातर हम टर्बो चार्जिंग यूज करते हैं डीजल इंजन में, ऐसा इसलिए क्योंकि डीजल इंजन में जो पावर और वेट का रेशियो है, एक पर्टिकुलर वेट, डीजल इंजन के एक पर्टिकुलर वेट के साथ जो पावर आउटपुट आता है वो कुछ कम होता है एज कम्पेयर टू द पेट्रोल इंजन। तो मान लीजिए अगर आपका डीजल इंजन प्रोड्यूस कर रहा है 70% पावर को, और उसी तरफ अगर एक आपका पेट्रोल इंजन प्रोड्यूस करे 90% पावर, तो 70 से 90% जाना कुछ हद तक आसान होता है पेट्रोल इनहेंस करने के लिए। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप 90 से 99 तक जाना चाहें तो कुछ थोड़ा मुश्किल होता है। जो दूसरा एडवांटेज है हमारे डीजल इंजन का वो ये है कि ये जो डीजल इंजन है वो हमारे बने होते हैं हायर कंप्रेशन रेशियोज पे काम करने के लिए। जो डीजल इंजन की कंप्रेशन रेशियो होती है वो होती है 16 से 22 तक। जो डीजल इंजन की कंप्रेशन रेशियो होती है वो होती है 16 से 22 तक। इसलिए इनकी जो इंजन होता है वो पहले से ही काफी ज्यादा स्ट्रांग होता है, तो थोड़ा बहुत कंप्रेशन रेशियो बढ़ने से इसके इंजन पे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर हम वही बात करें पेट्रोल इंजन की, तो हमारे जो पेट्रोल इंजन है वो होते हैं हमारे 6 से लेकर 14 की कंप्रेशन रेशियो तक के लिए। तो इसलिए इसमें अगर थोड़ा बहुत भी कंप्रेशन रेशियो बढ़ता है तो काफी ज्यादा फर्क पड़ता है हमारे इंजन की बॉडी पर। और इसका मतलब अगर हमारा पेट्रोल कंप्रेशन रेशियो कम है तो पेट्रोल इंजन कुछ हल्के बनाए जाते हैं, कुछ कम स्ट्रेंथ वाले होते हैं डीजल इंजन के कंपैरिजन में, तो इसलिए इनके लिए प्रेफर नहीं किया जाता पेट्रोल इंजन को। अब एक और पॉइंट ये है कि हमारे जो डीजल इंजन है उसमें डेटोनेशन के चांसेस थोड़े कम होते हैं अगर हायर कंप्रेशन रेशियो पर जाया जाए। तो कंप्रेशन रेशियो बढ़ने के साथ साथ डेटोनेशन के चांसेस कुछ कम हो जाते हैं। लेकिन अगर हम वही बात करें हमारे पेट्रोल इंजन की, तो ये ज़्यादा डेटोनेशन के चांसेस हो जाते हैं जैसे जैसे कंप्रेशन रेशियो बढ़ती जाती है एक। इसीलिए इसको भी प्रेफर नहीं किया जाता हमारे टर्बो चार्जिंग के लिए। तो मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा क्यों हमारी पेट्रोल कार्स कम टर्बो चार्ज होती हैं और ज़्यादातर डीजल कारें ही क्यों टर्बो चार्ज करी जाती हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे अभी के अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में बने हुए बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, जिससे कि आप मेरी वीडियो सबसे पहले देख सकें।